अस्सलामुअलैकुम। ये एक हायर के एसी के कंप्लेन पे हम लोग गए थे। इनका कहना ये था कि हमारा एसी जो है बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है। जब हमने जाके चेक किया तो उसके फ़िल्टर बहुत ज़्यादा गंदे थे, जो क्लीन करने के बाद बिल्कुल ठीक हो गए। शोर भी बिल्कुल ख़त्म हो गया और कूलिंग भी बहुत ज़्यादा हो गई, मतलब पहले से अच्छी हो गई। तो आप भी अपने फ़िल्टर ज़रूर साफ़ किया करें।